एक गांव में एक चालाक बिल्ली रहती थी। उसने सोचा, अगर इंसान सब्जियां बेच सकते हैं तो मैं क्यों नहीं। अगले दिन वो टोपी पहनकर एक ठेला लेकर बाजार गई। उसने जोर से आवाज लगाई, ताजी सब्जियां लो, बिल्ली की दुकान से। बच्चे हंसने लगे, लेकिन सब्जियां इतनी ताजी थी कि सबने खरीद ली। अब वो गांव की सबसे मशहूर सब्जी वाली बन गई, बिल्ली वाली सब्जी। सब कहते, बिल्ली रानी, सब्जी में भी महारानी। तुम लाइक और सब्सक्राइब नहीं करोगे, प्लीज कर दो।